सच में बहुत अच्छा है। सही कहा। मुझे अच्छा लगा कि तुम सबको पसंद आया। अब अंदर आ सकते हो। ओह, बहुत मजेदार। मुझे डर लग रहा है लिली। ओह, आराम से मच्छर, डरने जैसा कुछ भी नहीं है। तुम्हें क्या लगता है कि पहले कौन दिखाई देगा? कौन है जिसने मुझे मेरी नींद से जगा दिया? तुमने डरा दिया। मुझे नहीं देखना, मुझे नहीं देखना। ये तो ड्रैकुला है। मैं तुम्हारी फैन हूँ। लिली, इनके साथ हमारा फोटो लो। हाँ, बोलो चीज। चीज। अरे नहीं, ऑटोग्राफ लेना तो भूल ही गए। ये कितना प्यारा डॉगी है। ये बैलूनों जैसा लगता है। ये हड्डी किसे चाहिए? ये हड्डी किसे चाहिए? देखो, उन्होंने मेरे दांतों का क्या हाल कर दिया। और मेरे सर का भी। और मुझे दिखाई भी कम देने लगा है। ओह, मैं माफी चाहता हूँ दोस्तों, माफ करना। मुझे डर लग रहा है। हम दोनों को भी। दादी जी। आराम से बच्चों, मैं इसे छोड़ूंगी नहीं। तुम ही जीतोगी मेरी राजकुमारी। अब डरने की जरूरत नहीं बच्चों। हमारी सुपर ग्रैंड माँ। ज़ॉम्बी, अब तुम्हारी बारी। चिंता मत करो ज़ॉम्बी। हाँ, इस कवच के साथ तुम सब ठीक रहोगे। बहुत मजा आया। तुम लोगों ने मेरे दोस्तों को बहुत मजा करवाया। तो तुम लोग तैयार हो हॉरर पैसेज में जाने के लिए? लो, मम्मी से मिलो। आखिरकार वो डर ही गए। हैप्पी हैलोवीन।
अब तुम सुरक्षित हो। चिंता मत करो, तुम यहाँ सुरक्षित हो। वाह! नहीं, गाजर इस तरह से काटी जाती है। अरे नहीं, हम मेरा फेवरेट शो मिस कर देंगे। डरो मत मिसिफू, मैं अभी रसोई से कैंडल लेकर आती हूँ। ठीक है, मैं इंतजार करता हूँ। ये क्या था? डरो मत मिसिफू, लगता है हवा थी। हाँ, ये हवा ही होगी। मुझे लगता है रसोई में मुझे तुम्हारे साथ आना चाहिए। हाँ, विचार तो बहुत अच्छा है। चिंता मत करो बीटल, तुम यहाँ गर्म और सुरक्षित रहोगे। अंधेरा कितना बोरिंग होता है। सब यहाँ बिल्कुल सुरक्षित हो। लगता है जगह थोड़ी कम पड़ गई। वैसे मैं अपनी जादुई छड़ी से इन्हें छोटा बना सकती हूँ। ट्विंकल ट्विंकल भी सारे के सारे छोटे हो जाए अभी। रिलैक्स हो जाओ मिसिफू, बस अंधेरा ही तो है। हाँ, सच कहा। हमें ऐसी आवाजों से बिल्कुल नहीं डरना चाहिए। हमें साहसिक होना चाहिए। अरे टैडी, अब तुम्हें क्या हो गया? आईने आईने, मेरी बहन को फूल लगाओ। अजीब है, मैं फिर से फूल लगाती हूँ। मिसिफू, तुम्हें नीचे जाकर देखना चाहिए कि किसका फोन है। नहीं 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 नहीं, मुझे लगता है तुम्हें जाना चाहिए, क्योंकि मुझे तो कोई कॉल ही नहीं करता। वैसे हमने जवाब नहीं दिया तो भी क्या हो जाएगा? क्या तुम मैजिक मिरर पे वॉइसमेल छोड़ सकती हो? वाह! अरे तुम कौन हो? क्योंकि मेरी दीदी नहीं आई तो अब तुम मेरी मदद करोगे। हे भगवान, ये सब क्या है? ट्विंकल ट्विंकल बी, जानवर आ जाए अपने सामान्य रूप में अभी। ऐसा लग रहा है कि सब कुछ अब सामान्य हो गया। तुम मेरे नए दोस्त के साथ खेलना चाहोगी? बहुत बहुत धन्यवाद दोस्त। ये सुबह सुबह कौन फोन कर रहा है?
गुड मॉर्निंग मिस्टर मॉर्निंग। टैटी, क्या हाल है मेरी दोस्त? याद है मैंने आज आपको अपनी झाड़ू दी थी ताकि आप उसे फायर फाइटर झाड़ू बना दें? हाँ। देखो ये यहाँ पर है। ठीक है ना? थोड़ा ध्यान से कीजिएगा क्योंकि ये थोड़ी बेसब्र है। मेरा टोस्ट। अब मैं चलती हूँ, बाय बाय। रुको झाड़ू, रुको। मुझे चक्कर आ रहे हैं। आराम से बच्ची, आराम से। ये लो नन्ही झाड़ू। जरा देखना पड़ेगा कि वो कहाँ गया। हाँ, ये रहा। अब मुझे ये सायरन लगाना होगा। अरे अरे मेरे भागो नहीं। अरे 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 कहाँ भाग रहे हो? हाँ, ये पकड़ा। यहाँ आओ झाड़ू। अरे वाह, अब देखते हैं कैसे काम करता है। वाह, बड़ा ही अच्छा चल रहा है। अब हम इसमें फायर हाउस इंस्टॉल करेंगे। ठीक है ना झाड़ू? ओह, मैं बहुत थक गया हूँ। अरे नहीं। मुझे चक्कर आ रहे हैं। धन्यवाद नन्ही झाड़ू। चलो देखते हैं कि ये काम करता है या नहीं। ये अच्छे से काम कर रहा है। चलो अब तैयार हो जाते हैं। जरा देखे तो। वैसे मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसे जाएगा। हाँ, ये बहुत ही बढ़िया है। लेकिन मैं कितना हैंडसम दिख रहा हूँ। चलो सीढ़ी ट्राई करते हैं। चलो शुरू करते हैं। ठीक काम कर रहा है। अब ये क्या हो गया? अरे नहीं, अटक गया। बस थोड़ा और ये ठीक हो जाएगा। कोई मेरी मदद करो। अब मैं क्या करूं? स्पेस फायर ब्रिगेड आपकी सेवा में मौजूद है। हाँ, क्या सच में?